सूखी खांसी हुपिंग कफ जिसे आम भाषा में कुकुर खांसी या काली खांसी का नाम से भी जाना जाता है। सूखी खांसी यह बैक्टीरियल इन्फेक्शन डिजीज है जो हमारे गले में इन्फेक्शन पैदा करती है तथा ये बैक्टीरिया हमारे गले से होकर पूरे लंग्स को भी संक्रमित कर देती है। इसमें रोगी को लगातार सूखी खांसी होती है एवं खांसते खांसते उसका बुरा हाल हो जाता है तथा हांफने तक लगता है। सूखी खांसी कई कारणों से हो सकता है, चाहे वो निमोनिया हो, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा या टीबी हो या कोई अन्य बीमारी का सिम्टम हो। अगर इसे सही समय पर ठीक नहीं किया गया तो ये कई और खतरनाक बीमारियों को निमंत्रित कर देगी। आज मैं बताऊंगा कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जिसके सेवन से लगातार चलने वाले सूखी खांसी हुपिंग कफ से आप छुटकारा पा लेंगे, चाहे वो खांसी कितना हो पुराना क्यों ना हो। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर शिवशंकर पंडित, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ड्राई कफ की पहली मेडिसिन है ब्रायनिया। ब्रायनिया यह सूखी खांसी की बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इसे आप उस स्थिति में लें जब आपके गले और छाती में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो तथा बार बार प्यास लगे एवं बहुत खांसने के बाद थोड़ा ही बलगम बाहर निकले, तो ऐसे खांसी के सिम्टम मिलने पर ब्रायनिया काफ़ी कारगर औषधि है। इसके 30 पोटेंसी दिन में 3 बार 2 बूंद सेवन करने से ही आपके इस तरह के खांसी के सिम्टम बिल्कुल ठीक हो जाएंगे तथा आपकी सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। इसकी अगली मेडिसिन है एंटिम टार्ट। एंटिम टार्ट आप उस स्थिति में लें जब आपके हुपिंग कफ में घड़घड़ाहट वाली खांसी हो तथा फेफड़े में कफ के कारण आपका सीना जाम हो गया हो एवं खांसते खांसते आप परेशान हो जाएं तथा हांफने तक लगे। ऐसे कंडीशन में एंटिम टार्ट नंबर 1 मेडिसिन है। इसके 30 पोटेंसी दिन में 3 बार 2 बूंद सेवन करने से ही आपके हुपिंग कफ में घड़घड़ाहट वाली खांसी बिल्कुल ही शांत हो जाएगी तथा फेफड़े में जम रहे सारा कफ बाहर आ जाएगा। दोस्तों, खांसी की अगली मेडिसिन उन लोगों के लिए है जिन्हें ठंडी हवा या ठंड लगने के बाद खांसी होने लगती है, सर दर्द, बदन दर्द तथा बुखार हो जाता है तथा बहुत खांसने के बाद हल्का पतला पानी की तरह बलगम बाहर निकलता है। ऐसे खांसी के सिम्टम मिलने पर एकोनाइट तथा हिपरसल्फ काफ़ी बेहतर औषधि है। इसके 30 पोटेंसी दिन में 3 बार 2 बूंद सेवन करने से ही आपको ठंडी हवा या ठंड लगने के कारण होने वाली खांसी ठीक हो जाएगी तथा इस दवाओं के रेगुलर सेवन से आपकी इस तरह की खांसी कभी नहीं होगी। खांसी की अगली मेडिसिन है इपिकॉक। इपिकॉक यह खांसी की बहुत ही अच्छी औषधि है। इसे आप उस स्थिति में लें जब आपके छाती में बहुत जकड़न हो तथा फेफड़े से साए साए के धुएं सुनाई दें एवं खांसते खांसते उल्टी तक हो जाए। ऐसे खांसी के सिम्टम मिलने पर इपिकॉक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इसके 30 पोटेंसी दिन में 3 बार 2 बूंद सेवन करने से ही आप में खांसी के साथ होने वाले नोजिया, वोमिटिंग, उल्टी बिल्कुल ठीक हो जाएगी तथा आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। ड्राई कफ की अगली मेडिसिन है स्पोंजिया। स्पोंजिया आप उस स्थिति में लें जब आपके छाती में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो एवं गले में सुसुराहट के साथ कुत्ते की आवाज़ जैसे लगातार सूखी खांसी हो तथा खांसी इतनी हो कि आप हांफने तक लगें एवं खांसी के कारण आपको बिस्तर पर से उठकर बैठना पड़े, तो ऐसे ड्राई कफ के सिम्टम मिलने पर स्पोंजिया काफ़ी बेहतर औषधि है। इसको 30 पोटेंसी दिन में 3 बार 2 बूंद सेवन करने से ही आप में इस तरह के कुकुर खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी तथा आप इस तरह के हुपिंग कफ से छुटकारा पा लेंगे। दोस्तों, ड्राई कफ हुपिंग कफ की अगली 2 मेडिसिन है ड्रोसेरा तथा हायोसाइमस। इसे आप उस स्थिति में लें जब आपको रुक रुक कर खांसी आती हो और ये खांसी बहुत ज़्यादा होती हो। खांसी इतनी होती है कि रात में आप अपने बिस्तर पर से उठने के लिए बाध्य हो जाते हैं। गले में सुसुराहट के साथ ऐसा प्रतीत होता है कि गले में कुछ चिपका हुआ है। ऐसे खांसी के लक्षण मिलने पर ड्रोसेरा तथा हायोसाइमस आपके लिए बेहतर औषधि है। इसके 30 पोटेंसी दिन में 3 बार 2 बूंद सेवन करने से ही आप में इस तरह के हुपिंग कफ के सिम्टम बिल्कुल ही खत्म हो जाएंगे तथा आपका ड्राई कफ ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अगर आप अपने बलगम वाली खांसी वेट कफ से परेशान है तो मेरे पिछले वीडियो बलगम वाली खांसी को जरूर देखें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन या आई बटन में जरूर मिल जाएगा। दवाइयाँ आप किसी भी नज़दीकी होम्योपैथिक शॉप या ऑनलाइन शॉप से आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। सभी दवाइयाँ सिम्टम के अनुसार ही लें तथा खाना खाने के 30 मिनट पहले या 30 मिनट बाद ही सेवन करें। सो दोस्तों, आशा करता हूँ कि मेरी सारी जानकारी आपको समझ में आई होगी। अगर हाँ तो प्लीज़ अपना सपोर्ट दिखाएं तो लाइक बटन को जरूर क्लिक करें। नेक्स्ट आपको इस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं प्लीज़ कमेंट करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तथा बेल आइकन को भी जरूर दबा दें ताकि जब मैं अपना अगला वीडियो डालूँ आपको पता चल जाए। धन्यवाद।